नमस्कार दोस्तों, माँ की रसोई और नुस्खे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाते हैं आंवले। तो इसके लिए हम लेंगे अदरक, हल्दी, एक आंवला, 2 चुटकी तुलसी की मंजरी और 10 काली मिर्च, गुड़। इन सभी की कुल मात्रा 200 ग्राम है, इसलिए हमने 200 ग्राम ही गुड़ लिया है। सबसे पहले हम अदरक, हल्दी और आंवले को धोकर गैस पर धीमी आंच पर भून लेते हैं। इसके भुन जाने के बाद छीलकर पानी से धो लेते हैं। धो लेने के बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेते हैं और मिक्सी से महीन पीस लेते हैं। पीसने में दिक्कत हो तो थोड़ा पानी डालकर पीस लेंगे। इसको जितना ही महीन पीसेंगे आंवले उतना ही अच्छा बनेगा। अब एक पैन में 1 बड़ा चम्मच देसी घी डालकर धीमी आंच में गर्म कर लेते हैं। पैन गर्म हो जाने पर इसमें पिसा हुआ पेस्ट डालकर धीमी आंच में पकाते हैं। इसको थोड़ी देर तक चलाते रहें जिससे कि पैन में लगने ना पाए। जब तक यह पक रहा है हम मंजरी और काली मिर्च को बारीक पीस लेते हैं। उधर पैन में पेस्ट चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब यह ठीक से भुन गया है। अब इसमें हम गुड़ को मिक्स करेंगे, जिसको हमने थोड़ा बारीक कर लिया है। गुड़ के साथ इसमें आधा कप पानी डालकर लगभग 10 मिनट तक पकाते हैं। पक जाने पर हम इसमें पिसी काली मिर्च व मंजरी मिक्स कर देते हैं। सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम होना एक आम बात है। एक घरेलू नुस्खा इसके उपचार में बार इन परेशानियों से बचाने में बहुत सहायक है। हमारा आंवले तैयार हो चुका है। इसे रोज रात में 1 से 2 चम्मच नियमित दूध के साथ लें। यह आपको सर्दी, खांसी व जुकाम से बचाव में मदद करेगा। ध्यान रहे इसको लेने के 1 घंटे बाद तक आपको पानी नहीं पीना है। ये आंवले आप अवश्य बनाएं और कमेंट करके बताएं कि इससे आपको कितना आराम मिला है।